गाइस आपने ईंट तो बहुत प्रकार का देखा होगा, मिट्टी का, ये ब्लॉक। लेकिन आप मैं जो आप दिखाने जा रहा हूँ ना, ये शायद आपने कभी नहीं देखा होगा। और ये जो बन गया है, ये मतलब प्रकृति ने बनाया हुआ, इंसान का बनाया हुआ नहीं। खैर आपको मैं दिखा देता हूँ एक पीस, देखिए, एक हाथ में भी लेके दिखा देता हूँ मैं। देखें, ये रहा अपना ईंट, ये नेचर का बनाया हुआ है। चलिए इसको जगह में रख देता हूँ ताकि इनका मतलब शेप खराब ना हो। देखिए नज़ारा। तो गाइस कमेंट में बताना ये ईंट कैसे निर्माण हुआ। ठीक है, मिलते हैं।